दोस्तों आप लोग जब अक्सर हाईवे पे जाते होंगे तो आप लोगों के सामने जब भी आपके सामने ट्रक जाता होगा तो उसके पीछे हॉर्न ओके प्लीज जरूर लिखा होगा। आपके दिमाग में भी सवाल आता होगा कि आखिर हॉर्न ओके प्लीज क्यों लिखा होता। इसका मतलब माना जाता है कि जब भी आप ओवरटेक कर रहे हो तो हॉर्न जरूर बजाएं, लेकिन इसमें हॉर्न प्लीज से तो संदेश माफ हो जाता है, तो फिर ये ओके क्यों लिखा जाता है। इन ट्रकों पर हॉर्न और प्लीज के बीच ओके लिखा होता है। ऐसे में सवाल होता है कि आखिर ये क्यों लिखे होते हैं और इसका मतलब क्या होता है। अगर आप भी इस ओके का मतलब जानना चाहते हैं तो हम आपको इसके पीछे कारण बताते हैं। एक थ्योरी में कहा गया है कि यह काफी पुराना कॉन्सेप्ट है और ट्रक के पीछे ओके लिखने की शुरुआत दूसरे विश्व युद्ध के वक्त से हुई थी। दरअसल उस वक्त ट्रक केरोसिन से चलते थे, ऐसे में ऑन केरोसिन लिखा जाता था और इससे ही ओके की शुरुआत हुई। केरोसिन काफी ज्वलनशील होता है, इसलिए ट्रक से दूर रहने के लिए चेतावनी के रूप में ओके लिखा जाता था। ऐसे में उसी वक्त से ओके लिखा जाता है और हॉर्न प्लीज को दोनों तरफ लिखा जाता है। इसलिए अब आपको पता चल गया होगा कि हॉर्न ओके प्लीज क्यों लिखा जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर जल्दी नेक्स्ट वीडियो।